Hello students, I am back with chapter number 8. Yesterday means in previous classes we have done chapter number 1, that was your introduction chapter, the computer system, and I have sent you some question answers as well. You have done that question answers in your notebook. Some of you even have sent to me that question answers, and I'll send you the book as well. So we are just going to start with chapter number 8, that is. So students, we are here with term internet. Internet से पहले I want to introduce one term to you, that is network. आपने network बहुत जगह पे सुना होगा, but now I will tell you what is the meaning of network. तो network का meaning आप में से कोई जानता है? Okay, so network is when some components of something, किसी चीज के components, एक ही चीज के बहुत सारे components अगर एक दूसरे से related है and joined together, that is network. I know थोड़ा सा tricky है ये, आपको समझ नहीं आया होगा. Okay, let me explain you in your language. So students, जब आप घर से school जाते थे, तो वो road आपको school से घर से स्कूल तक लेके आती थी, लेकिन वही सेम रोड कहीं ना कहीं रास्ते में से कहीं और भी जाती होगी. मींस आई कैन से यू कि वो रोड आपको स्कूल लेके आती थी, वही रोड आपको ओएचएम की तरफ भी लेके जाती थी, एंड दैट सेम रोड कम बैक टू योर हाउस, एंड फ्रॉम योर हाउस दैट सेम रोड और समथिंग फ्रॉम डिस्कनेक्टेड वे दैट गोज टू मार्केट एज वेल. सो means the single road that is going in different directions. आपके घर से एक road निकल रही है, that is going in different directions. आपके घर से वही road school तक जाती है, वही road रास्ते में कहीं ना कहीं disconnect होके that is going to market, and वही same road that is in between कहीं ना कहीं disconnect होके going to your friend's house as well. So means a single road is leading in different channels. वो कहीं ना कहीं कट करके different channels में जाती है. Students, network I told you, बहुत सारे components जब एक ही चीज के मिल जाते हैं एक दूसरे के साथ, when they are joined or connected together, they are network. I have given you example of roads. One more example I will give you. आपको पता है आपकी body के अंदर भी एक network है. So can you identify which network? Yes, it is the network of your nerves. So, आपके जो nerves हैं body में वो क्या काम करती हैं? वो nerves आपकी body में messages carry करती हैं और body के different parts तक पहुंचाती हैं. जैसे कि आपका brain है, आपका brain आपके body parts को message देता है और तभी आपके body brain आपके हाथों को message देता है. आपका ब्रेन आपके पैरों को मैसेज देता है कि टू वॉक. आपका ब्रेन जो है वो आपकी टंग को मैसेज देता है कि नाउ यू हैव टू टॉक समथिंग, यू हैव टू स्पीक समथिंग. सो वो क्या है? हमारा नेटवर्क ऑफ नर्व्स है. नेटवर्क ऑफ नर्व्स हमारा क्या काम कर रहे हैं? नेटवर्क ऑफ नर्व्स जब हमारी कनेक्टेड है बॉडी में एक पार्ट से दूसरे पार्ट से, दे आर सेंडिंग द मैसेज. दैट इज नेटवर्क ऑफ नर्व. जैसे नेटवर्क ऑफ रोड्स वैसे नेटवर्क ऑफ नर्व्स. और उसके बाद जब हमारे बहुत सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड हो जाते हैं, व्हेन मिलियंस ऑफ कंप्यूटर आर कनेक्टेड टुगेदर, दे फॉर्म अ कंप्यूटर नेटवर्क. वो क्या बनाते हैं मिलके? दे फॉर्म अ कंप्यूटर नेटवर्क. और वो कंप्यूटर नेटवर्क क्या काम करता है? दे शेयर द इंफॉर्मेशन. That million of computer when connected together, they share the information with each other. So when they started sharing the information with each other, that is through internet. So students, I have told you about network, I have told you about internet. So next step we are going to do about the uses of internet. हमारे internet के uses क्या क्या होते हैं? So students, now we will talk about uses of internet. कि हम internet का कहाँ कहाँ और कैसे कैसे use कर सकते हैं. I have written some places over there or some things over there where we can use internet. But
दिस इज मोर देन वेयर वी कैन यूज दिस, दीज आर द ओनली सम एग्जाम्पल्स. और ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है जहां पे हम इंटरनेट का यूज करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूज एंड इंफॉर्मेशन. ऑनलाइन न्यूज देखनी है, किसी चीज के बारे में कोई इंफॉर्मेशन लेनी है, फॉर एग्जाम्पल किसी प्लेस के बारे में लेनी है, किसी पर्सन के बारे में लेनी है, किसी प्रोडक्ट के बारे में लेनी है. सो इंटरनेट से हम किसी भी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. आपने अपने घर में देखा होगा कि किसी चीज के बारे में पता लगाना है, वी जस्ट गो टू गूगल एंड गेट ऑल द इंफॉर्मेशन. किसी भी चीज के बारे में, कोई मेडिसिन है उसके बारे में, कोई प्लेस है उसके बारे में, कोई पर्सन है उसके बारे में, तो हम सब कुछ इंफॉर्मेशन हम इंटरनेट से निकाल सकते हैं. सेकेंड इज आर्ट एंड एंटरटेनमेंट. सो व्हाट अबाउट आर्ट एंड एंटरटेनमेंट? अगर हमें आर्ट एंड एंटरटेनमेंट का हम इंटरनेट में कैसे यूज करते हैं, कोई भी सॉन्ग है, लेटेस्ट सॉन्ग आता है उसको डाउनलोड कर सकते हो, कोई म्यूजिक है वो आप डाउनलोड कर सकते हो, इफ यू वांट टू वॉच सम मूवी, मूवी देख सकते हो कोई भी. ये सब चीजें क्या आती हैं एंटरटेनमेंट में. कुछ ड्रॉ करना है इंटरनेट के थ्रू, यू कैन ड्रॉ इजीली. कोई म्यूजिक सुनना हो, कोई सॉन्ग सुनना हो, कोई वीडियो वॉच करनी हो, कोई मूवी वॉच करनी हो, दीज ऑल कैन बी डन इजीली थ्रू इंटरनेट. ऑनलाइन शॉपिंग, दैट इज अ मेन पॉइंट. आजकल लोग कितनी ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं. आपके घर में भी कुछ ना कुछ रोज आता होगा, कभी ईबे से, कभी अमेजोन से, कभी फ्लिपकार्ट से. तो ये सब क्या है? दीज आर ऑल ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स. ऑनलाइन शॉपिंग में क्या होता है, आप कोई भी चीज को वेबसाइट पे जाओ, वहां पे देखो आपको कोई भी प्रोडक्ट पसंद आया, आपको कोई ड्रेस सुंदर पसंद आया, आपको कोई शूज पसंद आए, आपको कोई हेयर एक्सेसरीज पसंद आ रही है, या आपको कोई घर का कोई सामान पसंद आ रहा है, कोई किचन का सामान पसंद आ रहा है, क्या करते हैं वहां से ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं. तो इसका यूज क्या होता है, इससे हमारा टाइम सेव हो जाता है. वी डोंट नीड टू गो टू मार्केट. मार्केट जाने के लिए पहले रेडी होना पड़ेगा और फिर आप मार्केट जाओगे, फिर लेके आओगे, ट्रैफिक होगा एंड ऑल सब. ऑनलाइन शॉपिंग में हम इन सब चीजों से बच जाते हैं, दैट इज वेरी इजी फॉर अस. तो ऑनलाइन शॉपिंग मतलब इंटरनेट के थ्रू कुछ भी खरीदना. मेलिंग लेटर, अगर आपको किसी को कोई लेटर भेजना है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको अपने किसी रिलेटिव को लेटर भेजना है तो कितने दिन लगेंगे उसको भेजने में? अगर आप कोरियर से भी भेजोगे तो दैट लेटर टुक प्लेस, means that letter took place to deliver to that person, it will be minimum 3 to 4 days. लेकिन अगर आप email कर दो इसको internet के through, तो वो क्या होगा, वो within a second उस बंदे के पास पहुंच जाएगा and he or she can read. Health and fitness, आप किसी भी doctor से consult करना है, किसी medicine के बारे में पता करना है, so this can easily be done इंटरनेट. टूरिज्म एंड ट्रेवल, अब आप छुट्टियों में कहीं ना कहीं बाहर घूमने जाते हो, यू ऑल द टाइम ऑन वेकेशन यू वेंट समवेयर, तो आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हो. आपने अपने पेरेंट्स को देखा होगा प्लेन के टिकट बुक करते और ट्रेन की टिकट बुक करते, सो दीज कैन इजिली बी डन थ्रू इंटरनेट. तो इंटरनेट का इसमें क्या फायदा है, आपको बहुत अच्छी अच्छी डील्स भी मिल जाती हैं, और दूसरी बात आपको वहां जाके लाइन में खड़े होकर टिकट नहीं करानी पड़ती, इट कैन इजीली बी डन थ्रू इंटरनेट. चैटिंग, आपने अपने पेरेंट्स को देखा होगा, अपने फ्रेंड से आप भी चैट करते हो, रिलेटिव से मैसेजेस करते हो, तो ये सब इंटरनेट के थ्रू वी कैन डू चैटिंग. बैंकिंग ऑपरेशंस मतलब किसी के भी अकाउंट में आपको मनी ट्रांजैक्शन करना है, ट्रांसफर करना है, तो वो आप इजीली इंटरनेट के थ्रू कर सकते हो, दैट इज बैंकिंग ऑपरेशंस. वीडियो कॉन्फ्रेंस बेटा क्या होती है, व्हेन थ्रू इंटरनेट अब बहुत सारे लोग एक कंपनी के, मींस दोज हु आर नॉट सिटिंग, आपको पता है जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उनकी बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं और वो ब्रांचेज दूसरे शहरों में भी होती हैं. तो अगर फॉर एग्जाम्पल मुझे किसी और ब्रांच या किसी और शहर के किसी पर्सन से बात करनी है, तो वो क्या होती है, कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू. वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में क्या होता है, बहुत सारे लोग एक साथ वीडियो के थ्रू चैट कर सकते हैं, दे कैन
हैव अ लुक ऑन ईच अदर एंड दे कैन डिस्कस देयर मीटिंग थ्रू इंटरनेट, दैट इज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. सो दीज आर द सम यूजेस ऑफ इंटरनेट. इसके अलावा भी देयर आर मेनी मोर. यू कैन सर्च फॉर देम, यू कैन थिंक फॉर देम, सम क्रिएटिव यू कैन थिंक कि और हम कहाँ इंटरनेट यूज कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आप इंटरनेट का यूज अपनी एजुकेशन के लिए कर सकते हो. यू कैन गेट सम रिलेटेड वीडियोज टू एनी थिंग मीन्स विच यू आर स्टडिंग, आप उससे रिलेटेड वीडियोज सर्च कर सकते हो. सो दिस इज हाउ यू आर यूजिंग इट इन एजुकेशन. थिंक मोर क्रिएटिव अबाउट इट कि आप इंटरनेट का यूज और कहाँ कहाँ कर सकते हो. सो दीज आर द यूजेज ऑफ इंटरनेट. नाउ वी विल स्टडी अबाउट नेक्स्ट टॉपिक स्टूडेंट्स, एंड नेक्स्ट टॉपिक इज एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट. जैसे इंटरनेट के कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ फायदे हैं, तो कुछ नुकसान भी हैं. सो वी विल स्टडी अबाउट द एडवांटेजेस, मतलब उसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है. फर्स्ट ऑफ ऑल, फास्टर कम्युनिकेशन. अभी अभी मैंने आपको बताया कि आप किसी को ईमेल भेज सकते हो, किसी को एकदम मैसेज कर सकते हो, एंड दैट मैसेज और दैट ईमेल विल गेट डिलीवर टू दैट पर्सन विद इन अ सेकेंड. मतलब कि कोई ईमेल, कोई मैसेज आप भेज रहे हो तो वो सामने वाले को एक सेकेंड में मिल जाता है, एंड ही और शी कैन रिप्लाई फास्ट. सो सामने किसी से भी बात करना इज वेरी फास्टर, वेरी ईजी. एबंडेंट इंफॉर्मेशन, एबंडेंट मतलब एम्पल ऑफ, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है. सो इंटरनेट से आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन किसी भी चीज़ के बारे में मिल जाती है. मतलब उसके बारे में बेसिक से लेके बहुत डीप तक इंफॉर्मेशन अगर आपको किसी चीज़ के बारे में चाहिए तो यू कैन गेट. ईजी शेयरिंग, ईजी शेयरिंग मतलब फॉर एग्जाम्पल आपके कंप्यूटर पे एक डिवाइस के साथ प्रिंटर कनेक्टेड है, तो आपके एक कंप्यूटर के साथ अगर एक ही प्रिंटर है आपके पास, तो उस प्रिंटर को आप डिफरेंट कंप्यूटर्स के साथ अटैच कर सकते हो. मतलब अगर आपको एक ही प्रिंटर को बहुत सारे कंप्यूटर्स के साथ अटैच करना है और आप चाहते हो कि आप प्रिंट आउट दो तो हर कंप्यूटर से निकल जाए, तो दैट कैन बी डन. मतलब आपके कंप्यूटर के डिवाइसेस जो हैं दैट कैन बी शेयर. जैसे कि आपका प्रिंटर है, स्कैनर है, तो इन डिवाइसेस को आप हर कंप्यूटर के साथ शेयर कर सकते हो. दैट इज इजी शेयरिंग. ऑनलाइन सर्विसेज एंड ई कॉमर्स. सो ऑनलाइन सर्विसेज, जैसे आपको मैंने अभी बताया कि शॉपिंग है, ऑनलाइन सर्विसेज, दीज ऑल आर ऑनलाइन सर्विसेज. कुछ कुछ खरीदना है, सो दैट ऑनलाइन शॉपिंग इज ईजी. एंड ई कॉमर्स मीन्स इंटरनेट इज यूज इन योर डेली लाइफ एज वेल. जैसे नेट बैंकिंग के बारे में बताया, किसी को मनी ट्रांसफर करनी है उसके बारे में. सो दीज ऑल इंक्लूड इन ऑनलाइन सर्विसेज एंड ई कॉमर्स. मतलब इंटरनेट का यूज इन सब कामों के लिए भी होता है. दैट इज अ एडवांटेज ऑफ इंटरनेट. कॉस्ट सेविंग. कॉस्ट सेविंग कैसे है? अगर आपके पास 5 कंप्यूटर है और एक प्रिंटर है, और आपने उस एक प्रिंटर को सभी कंप्यूटर्स के साथ अटैच कर दिया, तो हुआ ना आपका फायदा. मींस कि अगर आप एक ही प्रिंटर को 3 या 4 कंप्यूटर के साथ कर दोगे, तो आपके वो पैसे बचते हैं जो आपने 4 प्रिंटर्स लगाने के लिए यूज करने से करने थे. सो दैट इज यू कैन सेव द मनी. सो दिस इज कॉस्ट सेविंग. मींस यू आर सेविंग द मनी समवेयर. दिस इज कॉस्ट सेविंग. दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट. अब इंटरनेट के फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं. दीज आर डिसएडवांटेजेस. फर्स्ट ऑफ ऑल, वायरस थ्रेट. वायरस थ्रेट क्या होता है? आपके कंप्यूटर में कुछ ऐसे हार्मफुल प्रोग्राम आ जाते हैं जो आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाते हैं. नुकसान कैसे पहुंचाते हैं? आपके कंप्यूटर की स्पीड को स्लो कर देते हैं, आपके कंप्यूटर में जो डेटा है उसको करप्ट कर देते हैं. करप्ट मतलब उसको खराब कर देते हैं. दैट इज नॉट रीडेबल, आप पढ़ नहीं सकते उसको अच्छे से. आपकी फाइल को गायब कर देते हैं, आपकी फाइल्स डिलीट हो जाती हैं. सो दीज ऑल कैन डन थ्रू वायरस. सो फर्स्ट वन डिसएडवांटेजेस इज वायरस थ्रेट. इंफॉर्मेशन थेफ्ट. इंटरनेट के थ्रू आपकी इंफॉर्मेशन भी थेफ्ट हो सकती है, चोरी हो सकती है आपकी इंफॉर्मेशन के बारे में. फॉर एग्जाम्पल, आपके आईडी पासवर्ड्स कोई चोरी कर सकता है, ईमेल के, आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स कोई चोरी कर सकता है. सो दीज ऑल कैन ईजीली बी डन थ्रू, दैट इज इंफॉर्मेशन थेफ्ट.
एंड थर्ड वन इज फास्ट स्प्रेडिंग ऑफ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन. किसी भी गलत इन्फॉर्मेशन को बहुत जल्दी स्प्रेड करना, दैट टू यू कैन सी दीज डेज. कोरोना वायरस की कोई एक इन्फॉर्मेशन आती है तो वो इन्फॉर्मेशन क्या होती है, आप उसको बिना पढ़े जो है लोग उसको बिना पढ़े आगे पे आगे स्प्रेड करते हैं, इवन डोंट नो कि वो इन्फॉर्मेशन करेक्ट है या नहीं है. फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं, आई गिव यू एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी बच्चे के बारे में कहा कि दैट स्टूडेंट हैज नॉट डन द कंप्यूटर वर्क. सो आपने मेरी बात को सुना, आगे बताया, फिर उसको आगे बताया, फिर उसको आगे बताया, बट हैव यू आस्क्ड फ्रॉम दैट स्टूडेंट कि उसने कंप्यूटर का काम किया था या नहीं किया था. दैट इज फॉल्स इन्फॉर्मेशन. मतलब कि हम किसी इन्फॉर्मेशन को सोचे बिना समझे बिना कि वेदर करेक्ट और नॉट, ये करेक्ट है या नहीं है, वी जस्ट स्प्रेड इट टू वन पर्सन टू अनदर दैट इज डन थ्रू इंटरनेट वेरी इजीली. सो फास्ट स्प्रेडिंग ऑफ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन. एंड फोर्थ वन इज स्पैम. स्पैम होते हैं आपके कंप्यूटर में अनवांटेड ईमेल्स आते हैं, कुछ ऐसे ईमेल्स जो आपको जिनकी जरूरत नहीं होती, जो कहीं से भी आते हैं, और उन ईमेल्स में क्या होता है, वायरस. अभी मैंने आपको बताया ना वायरस के बारे में, दैट इज हाउ वायरस कम इन टू आर कंप्यूटर. दिस इज द वन सोर्स फ्रॉम वेयर वायरस कैन एंटर इन टू आर कंप्यूटर. मतलब कि किसी गेम के बारे में कोई लिंक आया कि प्ले दिस गेम एंड गेट 2000 रुपीज, आपको लगा कि वाओ वी विल विन 2000 रुपीज, आपने क्लिक किया एंड वायरस एंटर्स इन टू योर कंप्यूटर. सो दीज आर सम स्पैम ईमेल्स जो किसी भी सोर्स से आ जाती हैं आपको अट्रैक्ट करने के लिए. आप सुंदर सा लिंक देखते हो और आप सुंदर सा देखते हो, वाओ दिस इज वेरी फनी गेम, वाओ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग गेम, एंड यू क्लिक ऑन द लिंक, दैट ऑल मेल्स कम इन स्पैम. वो सब मेल्स कहाँ आती है, स्पैम में. और उन सब मेल्स में क्या होता है, नॉट इन एवरी मेल बट सम ऑफ द मेल्स में वो वायरस होता है, एंड नोइंगली एंड अनोइंगली आप अपने कंप्यूटर में क्या ले आते हो, वायरस. सो स्टूडेंट्स, टूडे वी हैव स्टडीड अबाउट नेटवर्क, इंटरनेट, यूजेस ऑफ इंटरनेट एंड एडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट. सो दिस इज ऑल अबाउट योर टूडेज क्लास. इन नेक्स्ट क्लास वी विल मूव फर्दर विद समथिंग इंटरेस्टिंग, समथिंग न्यू अबाउट इंटरनेट. टिल द टाइम रीड दैट पॉइंट्स, गो थ्रू दैट पॉइंट्स, एंड अगेन बी हेल्दी, स्टे हेल्दी, सेफ हेल्दी विद योर पेरेंट्स, ईट हेल्दी एंड ओबे योर पेरेंट्स. अगेन आई एम टेलिंग यू, अपने पेरेंट्स की बात माननी है. थैंक यू.